देख सकते हो हमारे मोरवाड़ी में मैं मेरे मामा के घर आई हूँ। ये मेरे मामा का लड़का है और इधर लिटरली बहुत जोर से बारिश गिर रही है और वो देखो क्लाउड्स देखो कितने फास्ट जा रहे हैं। ओह माय गॉश, मैं लिटरली बहुत शॉक्ड हूँ। और वो देखो ऐसे कभी नहीं हुआ है गोवा में, और गोवा में तो ऐसा कभी नहीं होता। ओह माय गॉश, बारिश गिर रही है भाइयों, अंदर आओ। आप ये बोलो का बक ताकत की थी देवचन आवाज। उसने जय भवानी की नाम ली थी, इतने जोर से बारिश गिरने लगी। उस दिन भी वैसा ही हुआ था। देवाच्या नावामध्ये किती ताकद आहे, 1 मिनिटामध्ये सगळं काढून टाकलं। हाँ सो गाइस, ये मेरे फोन में पूरा ऐसे पानी गिर गया है, वो मैं अभी साफ नहीं कर सकती क्योंकि ये पूरा ही डिलीट हो जाएगा। और आपने जैसे देखा था कितना फास्ट गिरा था, मैं अभी आपको नीचे से दिखाती हूँ। अबे लाइट चालू कर जा। हाँ अरे लाइट चली गई, तेरे को दिखता नहीं क्या? जय भवानी के नाम से लाइट भी चली गई। इसमें एक रियल पॉइजन पावर है और एक भूत की पावर है जो कभी भी। ओह माय गॉड, देखो अभी ज्यादा गिरने लगी है। मैं आपको दिखाती हूँ, अभी बहुत जोर से गिरने वाला है। बघितलं माझी ताकदचा अंदाज तर जय भवानी। I didn't expect it. खाली बोलता आवाज। मेरे भाई जय भवानी का नाम लेने का छोड़ ही नहीं रहे। मैं क्या करूं? मैं क्या कर रहे? इतनी बारिश माँ भवानी के हरे कट में है स्वराज। हाँ चला, हो गया। तू क्या हमें मौत से डरेगा? मैं अभी जस्ट ऐसे वीडियो देख रही थी और लिटरली ऐसे इसलिए जय भवानी कभी भी बोलती हूँ ऐसे बारिश गिरने लग जाती है। आपको अगर ये पावर चाहिए तो जस्ट लाइक सब्सक्राइब। मैंने फोन बंद किया था इसलिए पीछे से ही मेरी मामी अपीयर हुई थी। आपको कुछ दिखाओ? ये देखो, ये मेरा ब्लैक आई और ये मेरा ब्राउन आई। ए माझं बघा, ब्राउन आणि ब्लॅक आहे। ओ माय गॉड, मेरे भी मॅजिक पावर आ रही है। तू कसली पावर आहे?